यहाँ तो अगर जुमा की नमाज में इमाम की तकरीर जरा 5 मिनट लंबी हो जाए ना तो घड़ी को देखने लगते हैं, ओ इमाम साहब काम है जरा जल्दी करो। हाल ये अगर तरावी की नमाज में ना थोड़ा सा कुरान शरीफ हाफिज कुरान ज्यादा पढ़ देना तो पूरी मस्जिद में खांसियों की आवाजें आने लगती हैं। मैं सही बता रहा हूँ। हाँ, अत्तहियात में अगर इमाम थोड़ा लंबा कर दे कायदे आखिरा में तो खांसी चारों तरफ से कि जल्दी से सलाम फेरो। हाँ, हो गई हमारी, हमने पढ़ लिया इमाम साहब, आप भूल तो नहीं गए, सो तो नहीं गए। ये हाल है हमारे।